हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ओनली ऑनलाइन स्टडी में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा निकाली गई 2022 में जूनियर असिस्टेंट के 1262 पदों पे जो भर्ती होनी थी उसका टाइपिंग टेस्ट का अभी हाल ही में डेट जारी कर दिया गया है आयोग के द्वारा। तो चलिए फ्रेंड्स, जान लेते हैं इसका आपका डेट कब रहने वाला है टाइपिंग टेस्ट का। सबसे पहले फ्रेंड्स, इसकी हम होम साइट पे चलेंगे और फ्रेंड्स उस नोटिस को हम डाउनलोड करेंगे जिसमें जारी किया गया है कि आपका टाइपिंग टेस्ट का डेट कब रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं सबसे पहले इसके होम साइट पे। फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के होम साइट पे। इसका इंटरफेस कुछ इस तरह का है। तो चलिए फ्रेंड्स, उस नोटिस को हम डाउनलोड करते हैं। जिस फ्रेंड्स आपको इसके होम साइट से कुछ इस नीचे की ओर आना है। इसमें फ्रेंड्स आपको दिखेगा नोटिस बोर्ड। नोटिस बोर्ड के बगल में आपको दिख रहा होगा विब आल पे जब आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर विज्ञापन हैं वो जारी किए गए हैं। उसका जो है PDF दिख रहा होगा। 2022 में जो जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी निकाली गई थी उसका विज्ञापन संख्या जो है वो 08 परीक्षा 2022 था। और ये जो है इसका पोस्ट जो नेम है वो कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा है। इसको फ्रेंड्स हम डाउनलोड करते हैं। ये फ्रेंड्स डाउनलोड हो चुका है। आयोग के द्वारा बताया गया है कि आवश्यक सूचना आयोग की विज्ञापन संख्या 8 परीक्षा 2022 सम्मिलित जूनियर असिस्टेंट मुख्य परीक्षा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021/08 के अंतर्गत लिखित परीक्षा मुख्य के स्कोर के आधार पर स्किल टेस्ट हेतु अहत समस्त अभ्यर्थियों के एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन के अंतर्गत टाइपिंग स्किल परीक्षा का आयोजन फ्रेंड्स दिनांक 19 दिसंबर 2024 को किया जाना प्रस्तावित है। मतलब फ्रेंड्स आपका जो टाइपिंग टेस्ट का डेट है वो 19 दिसंबर 2024 को रहने वाला है। उपरोक्त परीक्षा के प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से यथावत सूचित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका जो स्किल टेस्ट का डेट है वो 19 दिसंबर 2024 है। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरह वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।